रूबी कवि ने इंजेक्शन निकाला जो दरअसल परिंदों के लिए जहर था। छुपके से उसने चीकू के नरम बाजू में चुबो दिया। मामा मामा। फिर कुछ देर बाद उसकी आंखें आहिस्ता आहिस्ता बंद हो गईं। बारिश के बादलों ने आसमान को ढांप रखा था। दरख्तों के पत्ते भीगे हुए थे और छोटी छोटी नदियों में पानी बह रहा था। नटखट तोता अपने घोंसले के अंदर बैठा हुआ अपनी बीवी मीना तोती और अपने नन्हे से बेटे चीकू तोते के साथ बहुत खुश था। चीकू रंग बिरंगे पर रखता था, हरे, नीले, सुनहरी, जैसे कुदरत ने खुद मोहब्बत से बनाया हो। मीना तोती प्यार से बोली, नटखट जी देखो ना, हमारा चीकू कैसा प्यारा लग रहा है, जैसे रंगों का टुकड़ा हो। हाँ मीना, ये तो हमारा फख्र है, एक दिन ये सबसे ऊंची उड़ान भरेगा। पापा, मैं भी आसमान को छूना चाहता हूँ। पहले तुम अपना दाल दाना ठीक से खाओ, फिर आसमान भी तुम्हारा होगा। बारिश तेज होती गई, आसमान गरजने लगा। मीना ने चीकू को अपने पर में छुपा लिया, मगर कुछ ही देर में चीकू के जिस्म पर कपकपी तारी हो गई। उसकी आंखें बंद होने लगीं। अरे नटखटी, देखो चीकू के बदन में आग लगी हुई है, ऐसे बुखार चढ़ गया है इसको। मैं फौरन बुलबुल डॉक्टर को बुलाता हूँ, वही उसकी दुआ जानती है। नटखट तोता उड़ने के लिए बाहर निकला, मगर बारिश इतनी तेज थी कि एक पल के लिए भी पर सीधे न हो सके। पानी की तेज बूंदें उसके चेहरे पर झपकने लगीं। वो वापस आ गया, भीगा हुआ, परेशान। नहीं मीना, आज तो कोई भी बाहर नहीं आ सकता, बुलबुल डॉक्टर का घोंसला भी दूर है। मीना तोती ये सुनकर रोने लगी। नटखट जी कुछ तो करो, हमारा बेटा सड़ रहा है बुखार में। उसी वक्त बाहर से आवाज आई। दरवाजे पर लल्लू कौवा और उसकी बीवी रूबी कवि खड़े थे। उनका बेटा बिट्टू कौवा भी साथ था। अरे नटखट भाई, इतना शोर क्यों? क्या हुआ तुम्हारे घोंसले में? चीकू को तेज बुखार है, बुलबुल डॉक्टर नहीं आ पा रही, हम क्या करें? रूबी कवि ने जलन की आंखों से चीकू की तरफ देखा। चीकू के चमकदार पर खूबसूरत चेहरा, मासूम आंखें। दिल ही दिल में रूबी कवि जल उठी। कितना प्यारा बच्चा है, और मेरा बिट्टू वो तो काला स्याह है, सब उसका मजाक उड़ाते हैं, क्यों ना हम। उसके चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट उभरी। मैं एक इंजेक्शन देती हूँ, मैंने देखा है बुलबुल डॉक्टर ऐसे ही देती है, उससे बुखार फौरन उतर जाएगा। नटखट तोते ने हैरत से पूछा, तुम्हें पता है दवा देना? अरे भाई, मैं माँ हूँ ना, माँ को तो सब आता है, तुम फिक्र मत करो। रूबी, अगर तुम वाकई मदद कर सकती हो तो जल्दी करो, मेरा बच्चा जल रहा है। रूबी कवि ने इंजेक्शन निकाला जो दरअसल परिंदों के लिए जहर था। छुपके से उसने चीकू के नरम बाजू में चुबो दिया। चीकू ने एक कमजोर चीख मारी। मामा मामा। फिर कुछ देर बाद उसकी आंखें आहिस्ता आहिस्ता बंद हो गईं। नटखट तोता घबरा कर बोला, ये क्या हो गया? ये तो बेहोश हो गया। अरे थोड़ा आराम करेगा तो ठीक हो जाएगा, बस सोना चाहिए इसे। बारिश की बूंदें अब तेज धार बन चुकी थीं। घोंसले में अंधेरा छा गया था। चीकू की सांसें मध्यम होने लगीं। चीकू, चीकू मेरी जान, आंखें खोलो बेटा। नटखट तोते ने उसे हिलाया। चीकू बेटा, पापा की आवाज़ सुनो। मगर चीकू खामोश। उसके नन्हे पर झुककर नटखट ने सुना, कोई सांस नहीं चल रही। नटखट की आंखों से आंसू बहने लगे। नहीं नहीं मीना, ये सच नहीं हो सकता। मीना तोती जमीन पर गिर गई। मेरा बच्चा, मेरा चीकू। रूबी कवि ने एक तरफ मुंह छुपाकर हंस रही थी। चलो रूबी, हमें जाना चाहिए। अल्लाह इसे जन्नत दे, अफसोस हुआ। फिर वो तीनों वहां से उड़ गए। अगली सुबह बारिश रुक चुकी थी। सूरज की किरणें फिर चमकने लगी थीं। इतने में मानो चिड़िया वहां आ गई। वो सबकी राजदार थी,
सबकी खैर हुआ। क्या हुआ नटखट भैया, तुम्हारा चेहरा क्यों उतरा हुआ है? मीना तोती ने रोते हुए सारा वाकया बताया। मैंने रात को रूबी कवि को उड़ते देखा था। उसके पर कुछ लगा हुआ था, जैसे जहरीला मादा हो। तुम कहना क्या चाहती हो कि रूबी ने? हाँ नटखट भैया, ये सब बदले की आग थी। रूबी तुम्हारे चीकू की खूबसूरती से जलती थी। उसी ने जानबूझकर वो गलत इंजेक्शन दिया होगा। मेरा बच्चा, उसने मेरा बच्चा छीन लिया। नटखट की आंखों में गुस्से की चमक आ गई। मैं रूबी से हिसाब लूंगा, चाहे आसमान फाड़ना पड़े। फिर अगली सुबह हवा में उदासी फैली हुई थी। दरख्त खामोश, परिंदे चुप, जैसे जंगल ने चीकू की मौत पर शोक मनाया हो। नटखट तोता चुपचाप अपने घोंसले के बाहर बैठा हुआ था। आंखों में नींद नहीं, दिल में आग भरी हुई थी। मीना तोती के पर मुरझाए हुए थे। वो चीकू के खाली घोंसले को देखकर आहिस्ता आहिस्ता रो रही थी। मानो चिड़िया वहां आई और बोली, नटखट भैया, बदले का वक्त आ गया है, लेकिन बदला गुस्से से नहीं, सच्चाई से लो। रूबी कवि ने जो किया वो सबके सामने आना चाहिए। हाँ मानो, अब ये जुल्म छुपेगा नहीं। उस दिन दोपहर के वक्त मानो चिड़िया ने जंगल के बीच एक सब परिंदों की मजलिस बुलाई। सूरज की रोशनी पत्तों से छनकर आ रही थी और सब परिंदे वहां जमा हुए। आज हम यहाँ एक मासूम की मौत का इंसाफ करने आए हैं। चीकू तोता जो सबका प्यारा था, जहर से मरा, और वो जहर किसी दुश्मन ने दिया है। सब परिंदों में सरगोशी शुरू हो गई। रूबी कवि जो सामने बैठी थी घबरा गई, मगर खुद को मजबूत जाहिर करने लगी। मानो, ये कैसी बातें कर रही हो? मैं तो उनके घर मदद करने गई थी। मदद? तुम्हारे पर जो काला निशान था वो क्या था? जहर की बू मैंने खुद सूंघी थी। तुम्हारे बेटे बिट्टू के थैले में भी वही इंजेक्शन था। सब परिंदे चौंक गए। लल्लू कौवा गुस्से में बोला, रूबी, ये क्या सच है? मैं बस जल गई थी। चीकू सबसे प्यारा था और मेरा बिट्टू सब कहते थे काला काला। रूबी, तुमने एक माँ का दिल तोड़ा है, एक बच्चे की जान ली है। क्या तुम्हें एहसास नहीं हुआ कि तुम खुद भी माँ हो? फिर रूबी कवि रोने लगी। मैंने बदले में अपने दिल का चैन खो दिया, मगर मैं अपने किए की सजा भुगतूंगी। इतने में आसमान पर काले बादल छा गए, बिजली चमकी। बिट्टू कौवा जो एक दरख्त पर बैठा माँ की बातें सुन रहा था, खौफजदा होकर नीचे उड़ने लगा। लेकिन बारिश की एक तेज चमकदार बिजली उसके करीब गिरी और बिट्टू कौवा चीख मारकर नीचे गिरा। मेरे बच्चे, मेरे बिट्टू नहीं। रूबी कवि दौड़ कर आई, मगर बिट्टू हरकत नहीं कर रहा था। उसका पर जल चुका था। रूबी कवि चीखने लगी, यही सजा थी मेरे गुनाह की। मेरे बच्चे, अल्लाह ने मेरा बेटा मुझसे छीन लिया। नटखट तोता आगे बढ़ा। रूबी, हम तुम्हें मारने नहीं आए, तुम्हें समझाने आए हैं। चीकू अब वापस नहीं आएगा, मगर तुम सच मानोगी तो शायद उसकी रूह को सुकून मिले। मैं मानती हूँ, मैं कातिला हूँ। मैंने जहर दिया था, मुझे माफ़ कर दो मीना। फिर मीना तोती रो पड़ी। मैं माँ हूँ रूबी। माँ दूसरे की औलाद का दर्द समझती है, मगर जो तुमने किया वो नाकाबिले माफ़ी था। फिर भी मैं तुम्हें बदवा नहीं दूंगी। रूबी की आंखों से आंसू बहने लगे। वो बिट्टू के बेजान जिस्म को गोद में लिए बैठी रही। बारिश थम चुकी थी, मगर उसके दिल की बारिश कभी न रुकी। ये कहानी याद रखो सब, हसद हमेशा आग बन जाता है। वो सिर्फ दूसरों को नहीं, खुद को भी जला देता है। नटखट ने मीना का हाथ थामकर कहा, चलो मीना, हम चीकू के ख्वाब को पूरा करेंगे। वो चाहता था कि आसमान को छुए, हम उसके नाम से आसमान में दाना बांटेंगे। और वो दोनों उड़ गए चमकते सूरज की तरफ, जैसे चीकू की रूह उनके साथ थी। आसमान की रोशनी में घुलकर एक नया रंग बन गए। प्यारे दोस्तों, हसद दिल को काला कर देता है। मोहब्बत, सच्चाई और माफ़ी ही वो पर हैं जिनसे ज़िंदगी का सफ़र खूबसूरत बनता है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो इसे लाइक
और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपका शुक्रिया।